بسم الله الرحمن الرحيم نحمده बसमिल्लर नमदून आला रसूलहल करीम अल्लामकुम प्यारे दोस्तों में चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसानल सज्जाद है और सिलसिले सीरत नबी सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम की इस वीडियो में हम कबीले कुरैश की शाख बनू तैम बिन मुर्रा और उसके मशाहर आलाम के बारे में बात करेंगे दो सौ बनताम जो रसूल अल्लाह वसल्लम के वजीर और खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तन का कबीला और ख़ानदान है कुरैश की एक बड़ी और अहम शाख थी मक्का की रियासत में जहाँ कुरैश ने मुख्तलिफ़ रियासती मनसब खानदानों में तकसीम कर रखे थे उनमें खून बहा और दियतें इकट्ठी करने का मनसब बनो के पास था चुनाचे इस सिलसिले के तमाम मुकदमात इन्हीं के सामने पेश होते थे और इन्हीं का फ़ैसला तस्लीम किया जाता था इस कबीले की सबसे मशहूर शख्सियत अम्बिया और रसूलों के बाद अफजलबर इस्लाम के पहले खलीफा राशिद, अशर मुबशरा में शामिल ईमान ज़हद के पैकर और ख़ातम्नबी सउलिन जानशीन महबूब और यार ग़ार सैदना अबूबकर रजील्ल्ला तन थे जहूर इस्लाम के बाद नबी करीम सल्हुसम ने जब इनके सामने इस्लाम को पेश किया तो इन्होंने बग़ैर किसी पसो पेश के इस्लाम कबूल कर लिया आज़ाद और बालग मर्दों में यही सबसे पहले इस्लाम लाए और मुसलमान होने के बाद अपने पुराने दोस्तों और रफ़ीकों को भी इस्लाम की दावत पेश की चुनाचे आश्रम बशरम में से पाँच साहबा जिन में हज़रा बिन आफान तलह बिन उबैदुल्ला ज़ुबैर बिन अवाम सात बिन नबी वक़ास और बिन अब्दरमान बिनआफ रज़ील तहम शामिल थे इन्हीं की दावत और तरगीब की बदौलत दौलत इस्लाम से सरफराज हुए मेराज के मौके पर सबसे पहले नबी करीम सल्ला वसल्लम की तस्दीक और तइद करने वाले थे जिसकी बिना पर आपने इन्हें सिद्दीक का लक बता फरमाया मदीना की तरफ हजरत के सफर में आ हज़रत सल्हुस के रफ़ीक रहे नीज तमाम गसवात और मार्कों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम सकब रहे और आपके मर्ज़ वफात में मस्जिद नबी में इमामत भी करते रहे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद सहाब कराम ने अबू बकर सिद्दीक रजी बकरील्ल् तन के हाथ पर ही खिलाफत की बैत की मनसब खिलाफत पर मुतमक्न हो जाने के बाद आपने इस्लामी कलम रो में वालियों आमिलों और काज़ियों को मुकर्र किया जा बजा लश्कर रवाना किए मुनकरीन ज़क़ात और इस्लाम से फिर जाने वालों के ख़िलाफ़ जिहाद किया यहाँ तक कि तमाम जजीर अरब इस्लामी हुकूमत का मुती हो गया फितने अर्तदात के ख़ात्मे के बाद आपने इराक़ और शाम को फतह करने के लिए इस्लामी लश्कर रवाना किए जहाँ का बेशतर हिस्सा आपकी ज़िंदगी में ही फतह हो गया बिल आखिर सन तेरह हिजरी के जमादी जमातीसानी के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के दो साल और कुछ महीने बाद अब्दुल अब्दुल्खताब रजी अल्लाह अन को अपना जानशी बनाकर इस दार फ़ानी से कूच फरमा गए अल्लाह ताला की इन पर करोड़ों रहमतें होंरत अब मकर सिद्दी रजी अल्लाह ताली अन की बेटी उमुल मोमिनत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तह को रसूल सल्ला वम की तीसरी जौजा बनने का शर्फ हासिल हुआ आप के तमाम अजवाज निकाह के वक्त मुतलक़ा या बेवा थी सिवाए हजरत आयशा के जो कंवारी आपके निकाह में आए जिस तरह मर्दों में आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे महबूब शख्सियत हजरत अबू बकर सिद्दीक अबूबकर थे इसी तरह औरतों में सबसे महबूब अबू बकर की बेटी आयशा रजी अल्लाह थी इनकी इल्मी हैसियत भी तमाम उम्मत के सामने रोज़ रोशन की तरह आया है इनको यह खसूसियत हासिल थी कि जब भी कोई मुश्किल और पेचीदा मसला सहबा कराम में आन पड़ता तो वो इन्हीं की तरफ रजू फरमाया करते थे औरतों में सबसे ज़्यादा और थी। औरदीस का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा हज़रत अबू हरैरा रजील् तन के बाद इन्हीं से रवायत किया गया है मशहूर मुहदस हाकम ने अपनी मुस्दरक में बयान किया है कि शरीय मतहरा के एक चौथाई अहकाम हज़रत आयशा रजी अल्लाह तह के जरिए मंतिल हुए हैं वाक इफ्क में जब आप इस्लामी लश्कर से पीछे रह गए तो आप पर रईसमाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई और उसके साथियों ने जिना की तहमत लगाई जिसके बाद अल्लाह ताला ने आपकी पाक दामनी और बारात में सुर नूर की दस आयत नाजिल फरमाई इसका तफसी वाक़ इनशा अपने मौके पर आएगा अहद नब्बी सल्ला वसलम के बाद आप खुलाफाय राशिदीन के तमाम अहद की शाहिद रही और मजीद ये कि आपने खिलाफत बनै के इब्तदाई सत्रह साल भी मुलादा फरमाए आपका इंतकाल सन अट्ठावन हिजरी में मदीना मुनवरा में हुआ आपके मुनाकब फजाइल ओलमा ने बहुत कसरत से बयान किए हैं, जिससे आपकी अजमत और शान जलालत मुस्लिम ख़वातिन पर नुमाया होती है दूसर हजरत आयशा रजी अल्लाह तह की बड़ी बहन अस्मा बिन तेबी बकर रजी अल्लाह तन थी जो हजरत ज़ुबैर बिन आवा रजील्न की जौजा और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रजी अल्ला की वालदा थी इन्हें आ जातुन नेताननता का लकब दिया जिसका माना है दो बंद वाली जिस रात नबी करीम अलैहि वसल्लम ने हिजरत का इरादा फरमाया तो इन्होंने आपका और हज़रत अबू सिद्दीक रजी अल्लाह तन का तीन दिन का खाना और पानी तैयार किया इत्फाक़ से बांधने के लिए कोई चीज़ मैसर नहीं आई और उस वक्त का एक एक लम्हा इंतहाई कीमती था लिहाजा इन्होंने फ़ौरन अपना कमर बंद खोल कर उसके दो टुकड़े किए और उससे खाना और पानी बाँधा आप सल्हसम इनकी इस खिदमत से बहुत खुश हुए और इन्हें ज़ातनता लक़बता फरमाया इतहाई सब्र तमल और अज़्मलाल वाली थी अब्दुलमलिक बिन मरवान के ज़माने में जब हजात बिन यूसुफ़ ने मक् मुकरमा पर हमला किया तो इनके बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हजाज की फ़ौजों का डट कर मुकाबला किया ये मुसलसल अपने फ़र्जंद का हौसला बढ़ाती रही यहाँ तक कि हजाज ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद करके उनकी लाश को सूली पर लटका दिया जब ये अपने बेटे की लाश के पास से गुजरी तो बग़ैर रोए और घबराए नहायत जरूरत के साथ फरमाया कि तमाम सवार घोड़ों से उतर गए लेकिन यह सवार अब तक नहीं उतरा फिर फरमाया कि अजाज तूने मेरे बेटे की दुनिया ख़राब की और इसने तेरे दीन को बर्बाद कर दिया उसके चंद दिन बाद तकरीबा सौ साल की उम्र में इस दार फ़ानी से कूच फरमा गई अल्लाह इनसे राज़ी हो दोत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला आम के बेटों में अब्दुल्ला बिन बकर, बकर्दुलरमान <मुहम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्> बिन अबी बकर और मोहम्मद बिन अबी बकर थे मोहम्मद बिन अबी बकर के बेटे कासिम बिन मोहम्मद मदीना के मुमताज़ तरीना और बुज़ुर्गों में से थे इनका शुमार मदीना के सात बड़े फकह और अकबर तबइन में होता है ये हजरत इमाम जाफर सदक नाना थे इन्हीं कासम बिन मोहम्मद की औलाद में छठी सदी हिजरी में ईरान के मशहूर फलसफ़ी शेख उमामा फ़खरुद्दीन मोहम्मद राजी पैदा हुए इनके अबाऊ अजदाद ने मक्स से तबरिस्तान की तरफ हजरत की इनके वाल जयाद्दीन रे शहर के ख़ीब थे जो आजकल ईरान के दारुलकूमत तहरान में ज़म्म हो चुका है इमाम राजी को बहुत से दीनी असरी में महारत हासिल थी जिनमें इल्म, इल्म कलाम, इल्म फ़लकामतिक फलसफा इल्म मौसूई यानी पोली मैथ्स तबियात रियाजियात कीमिया तिब तारीख़ और इल्म फलकियात वगैरह शामिल हैं इनकी सबसे मशहूर तसनीफ़ कुरान पाक की तफसीर मफ़ातिब है जो में तफसरकबीर के नाम से मशहूर है आपने सन छः सौ छः हिजरी में मौजूदा अफ़गानिस्तान के शहर हिरात में वफात पाई दोस्तों, सौ ख़ानदान बनुतम के एक और काबिल ज़िक्र सहाबी तलहा बिन उबैदुल्ला रजी अल्लाह तन है जिनका शुमार आश्रा मुबश्र में होता है ये इस्लाम कबूल करने वाले पहले आठ अफराद में से एक थे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तन की दावत पर इस्लाम लाए आपका शुमार उन छः साहबा के शुर में भी होता है जिन्हें हजरत अब्दुल ख़त्ताब रजी अल्लाह तन ने अपने आखिरी वक्त में कमरे में बंद कर दिया था कि जब तक आपस में किसी एक की खिलाफत पर मुत्तफिक नहीं हो जाते बाहर ना आए ग़ज़वे बदर के अलावा तमाम गजवात में शरीक रहे बिलखसूस गज्व में आपने शुजात और जानसारी के वो बेमिसाल जहर दिखाए कि तमाम अवम की तारीख ऐसी नज़र पेश करने से आजिज़ है जब कुफ़ार ने नबी करीम सल्लाम को हर तरफ से नरगे में ले लिया था और उनकी खून आशाम तलवारें आपकी मुकदस हस्ती को फना करने के लिए बेताब थी उस नाजुक वक्त में हज़रतल बिन उबैदल रज़ील्ल्ला एक आहनी दीवार बनकर खुर्शीद नबूत को चारों तरफ से बचा रहे थे तीरों की बौछाड़ को हथेलियों पर रोकते तलवार और नज़े के वार पर अपना सीना आगे करते और शेर की तरह तड़प कर हमला करते और दुश्मन को पीछे हटा देते यहाँ तक कि दूसरे सहाबा भी आपकी मदद के लिए आ पहुँचे उसके बाद आप सरवर का इनात सल्ला तसम को अपनी पुश्त पर सवार करके पहाड़ी पर ले आए और महफूज कर दिया इस जंग में आपका हाथ छल होने के अलावा तमाम बदन भी इस मुदाफ़ियत की वजह से ज़ख्मों से छलनी हो गया इसी वजह से नबी करीम सल्ला तसल्म ने इनके बारे में फ़रमाया कि जो शख्स किसी शहीद को रुए ज़मीन पर चलते हुए देखना चाहे वो तला बिन उबैदल्ला को देख ले हज़रत अबूबकर रजी अल्लाह अन जब भी गज्वेद का तस्कर करते तो फरमाते कि ये तलहा का मखसूस दिन था जबकि हजरत उमर फ़ारूक रजी अल्लाह अन इनको साहिब अहद फरमाया करते थे सन छत्तीस हिजरी में जब इराक़ में जंग जमल हुई तो आप हजरत आयशा रजी अल्ला की तरफ़ थे हजरतली रजी अल्लाह तन से मुलाकात हुई तो उन्होंने आपको वाज नसीत फरमाई जिस पर आप पीछे हट कर एक साफ में खड़े हो गए कि अचानक एक तीर आया और आपके कुटने में पेवस्त हो गया यही तीर आपकी शहादत का सबब बना कहा जाता है कि यह तीर मरवान बिन हकम ने मारा था जो बाद में बरुमैया का पहला हुक्मरान बना अल्लाह आलम बनाम दूसरों रजील्ला ने मुख्त अवकात में मतदद शादियां की आपको नबी करीम सल्लल्लाहु सल्लास के चौहरे हम जुल्फ होने का एजाज हासिल है क्योंकि आपकी चार बीवियां चार उमहतुलमोमिन की बहनें थीं जिनमें सईद आयशा सिदीक़ा जैनब बिन तेज उम हबीबा अबू तेबूसफी और उमुलमिन उम सलमा रजी रजील तन शामिल हैं आपने अपने तमाम बेटों के नाम मुख्तलफ़ अम्बिया के नामों पर रखे दोस्तों आखिर में बनो तम के एक और मशहूर शख्स अब्दुल्ला बिन जुदान का जिक्र करके वीडियो का अख्ताम करूँगा ये शख्स हज़र अबूबकर रजी अल्लान के वालद का चचा जात था और सादात क्रैश में से था अपनी सखावत फयाजी और गरीब परवरी में बहुत मशहूरमारूफ था इसकी दावत तो आम वाली देख, इस कदर बड़ी होती कि देख से खाना निकालने के लिए सीढ़ी की मदद ली जाती थी जमान जाहलीत की मशहूर जंग जंग फिजार ने यह पूरे बनू किनाना का सिरदार था नीज जंग फिजार के कुछ अरस बाद कुरैशी कबाइल के माबैन होने वाले एक तारीखी हिल्फुल फजूल में भी इसका एक अहम किरदार था इस मुआहदे की कुछ तफसील मैं बनू साम की वीडियो में अर्ज़ कर चुका हूँ इस मुआहदे में नबी करीम अलैहि वसल्लम ने भी शिरकत की थी क्योंकि इसका मकसद अमन वमान का क़याम था ये मुआहदा तय करने के लिए बनू तैम समेत कुरैश की पाँच बड़ी शाखें अब्दुल्ला बिन जुदान के घर पर जमा हुईं और वहीं जुल्म के खिलाफ मजलूमों का साथ देने के लिए सब सपहद पैमान हुए अब्दुल्ला बिन जुदान की वफात तकरीबन साठ साल में जहूर इस्लाम से काफ़ी अरसा पहले हुई दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अखता करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगले वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाम वरम वक्